طلبات التقوى ذلك خير ذلك مما ياتي الله لعلهم يذكرون يا بني ادم لا يحسبنكم الشيطان كما اخرج ابويكم من الجنه ينزع عنهما لباسهما ليريهما سواتهما انه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم انا جعلنا الشياطين اولياء للذين لا يؤمنون واذا فعلوا فاحشه قالوا وجدنا عليها اباءنا والله امرنا بها قل ان الله لا يامر بالفحشاء اتقولون على الله ما لا تعلمون قل امر ربي بالقسط واقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بداتم تعودون اے اولاد آدم ہم نے تمہارے اوپر لباس نازل کیا ہے جو تمہارے جسم کے قابل شرم حصوں کو جھانپتا ہے اور جو تمہارے لیے جسم کی حفاظت ہے اور تمہارے جسم کی زیب و زینت کا سامان ہے اور حقیقت یہ ہے کہ لباس سے تقوی کا بہتر ہوتا ہے یہ اللہ کی وہ ہدایتیں ہیں جو اس نے دی ہیں تاکہ تم نصیحت سکو اے آدم کے بیٹو شیطان تم کو ایک بار پھر نہ گمراہ کر دے جیسا کہ اس نے تمہارے ماں باپ کی جنت سے نکلوایا تھا ان کے کپڑے اس نے کروا دیے تھے تاکہ ان کے کسی کے قابل فرم حصے ان کو دکھائے جیسے وہ شیطان اور اس کا قبیلہ دیکھتا ہے اس جگہ سے جہاں سے تم اسے نہیں دیکھتے ہم نے ان لوگوں کا جو ایمان نہیں رکھتے ہیں شیطانوں کو دوست بنایا ہے یہ لوگ جب کوئی شرمناک کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو اسی طریقے پر پایا ہے اس کا حکم ہمیں اللہ نے دیا ہے آپ ان سے کہیں اللہ اس کا حکم نہیں دیا سکتا ہے کیا تم اللہ پر وہ بات کہتے جس کا تمہیں علم نہیں آپ ان سے کہیں میرا رب تو انصاف کا حکم دیتا ہے اور اس بات کا کہ تم اپنے چہرے ہر نماز میں اس کی طرف کرو اور اس کو دین خالص کرتے ہوئے پکارو اور یہ کہ تم جس طرح پیدا کیے گئے ہو اسی طرح واپس لوٹائے جائے یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا اے بنی آدم اے آدم کے بیٹو ہم نے تمہارے لیے لباس کو نازل کیا درمیان میں ایک ہفتے کا چیزیں فصل ہو گیا اس لیے میں آپ کو یاد دلاؤں کہ پچھلی آیات میں جو تذکرہ تھا وہ تذکرہ تھا حضرت آدم علیہ السلام نے تیسرا دنیا میں تشریف لائے پھر وہ ممنوع درخت انہوں نے کھایا ان کے لباس اتر گئے آدم و حوا وہ دونوں اپنے جسم کو جھانپنے لگے جب پتوں سے جنت کے پھنسنے لگے اس پورے واقعے کو اللہ نے بیان فرمایا ہے جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شرم ہماری فطرت میں شامل شرم انسان کی فطرت میں شامل بے حیائی انسان کی فطرت نہیں ہے بلکہ شرم انسان کی فطرت میں شامل ہے اور گناہ کا دروازہ جو ہے وہ بے شرمی شیطان نے انسان کو شکار کرنے کے لیے جو سب سے زیادہ نازک حصہ چنا وہ یہ تھا جو اس کو گرہنا کر دیا اس کے جسم کے قابل شرم حصے اس کو دکھائے تو حیا جو انسانی کردار کا سب سے بڑا چیز ہے اور جو اللہ سے زور کی ہے حیا یہی وہ چیز ہے جو گناہ سے ہمیں روکتی ہے انسان نے اسی حیا کو سب سے بڑا نشانہ بنایا شیطان نے اور کپڑے اتروا دیے پھر واقعی اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا ہے اور اسی دن میں اب اللہ تعالیٰ لباس کی اہمیت سے جو تمدن میں ہے اسے بیان فرما رہا ہے اس بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے کہ شرم ہی جو ہے وہی دسی دین کی اصل ہے حضور افضل حسن نے ساتھ فرمایا کہ اذا لم تستحی فاحیا ما فی انما الحیاء من الایمان حیا جو ہے وہی ایمان ہے انسان کے اندر گناہ اور شر کی پہچان خیر و شر کی پہچان کیا چیز مجھے کرنی چاہیے کیا نہیں کرنی چاہیے گناہ سے روکنے والی جو طاقت ہے یہ انسان کی حیا اور حیا پر جب حملہ ہوتا ہے تو انسان کا پورا کردار داخل ہوتا ہے اس اہمیت کو واضح کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آیات کو بیان فرما رہا ہے اور ایک تقریباً کو آپ یاد رکھیں کہ خانہ کعبہ میں جب حج ہوتا تھا تو سارے جو قریش ان کے میزبان ہوتے ہر طرف سے لوگ آتے تھے حج کرنے کے لیے تو ان کو یہ اجازت نہیں تھی کہ وہ کپڑے پہنے ان کی عورتیں اور مرد ننگے اور گرہنا ہو کر طواف کرتے خانہ کعبہ صرف قریش تھے جو کپڑے پہنتے
फ्रेश कपड़े पहनते थे, बाकी बाहर से आने वाले दीगर कबाइल को वो कपड़े नहीं पहनने देते थे। ये इसका पस मंजर और उसको बुनियाद बनाकर अल्लाह पाक तआला याद दिला रहा है। पिछली कहानी यहाँ बनी आदम ए आदम के बेटो, ये अल्लाह ताला इसी याद दिला रहा है आदम के बेटो कि तुम उसी आदम के बेटे हो जिसके कपड़े शैतान ने उतरवाए, उसी आदम के तुम बेटे। या बनी आदम ए आदम के बेटो, शैतान ने तुम्हारे बाप से शिकार किया था ताकि इसके जरिए से गुनाह का दरवाजा खोला जाए, हया के पर हमला किया था, इसलिए तुम्हें होशियार रहना होगा क्योंकि तुम उसी बाप के बेटे। या बनी आदम ए आदम के बेटो, कद अंजलना अलैकुम लिबासन, हमने लिबास तुम्हारे पर नाजिल किया, यानी लिबास को तुम्हारी फितरत में शामिल किया है। लिबास तुम्हारी फितरत की जरूरत है, तुम्हारे दिल खुद पुकारता है कि मुझे लिबास की जरूरत है। रहना रहना नंगा रहना इंसान को अच्छा नहीं लगता, इंसान की फितरत अंदर से पुकारती है कि मैं जानवर नहीं, मुझे जानवरों से अलग होना चाहिए, मुमताज होना चाहिए। जानवर रहना रहते हैं, मुझे लिबास में रहना चाहिए। यही है उतारना, अल्लाह को उतारना यानी दिल में वदियत किया है जज्बा, कैसा लिबास मौजूद है, कैसा लिबास शरीफाना है, कैसा शरीफाना नहीं है। आदमी वदिल अच्छी तरह पहचान का कुछ बताने की जरूरत नहीं, कैसा लिबास शरीफाना है कैसा नहीं है उसकी अहमियत को लगा लिखा करना रहा है कि हमने तुम्हारे पर लिबास को नाजिल किया है। युवारी सवआतुकुम वरीशा, और इस लिबास के दो मकसद हैं। पहला मकसद तो यह है कि ये तुम्हारी शर्मगाह को छुपाता है, युवारी सवआतुकुम, तुम्हारे जिस्म के काबिल शर्म हिस्सों को ये छुपाता है, वरीशा। और दूसरा मकसद ये है कि ये तुम्हारे लिए जीनत का सामान बनता है, तुम्हारी शख्सियत को वकार अता करता है, तुम्हें सर्दी और गर्मी से बचाता है। रीछ यानी तुम्हारी जिंदगी का इंतजाम करता है। रीछ कहते हैं जानवर परिंदों के जो पर होते हैं उनके कहते हैं, चिड़िया के पर हैं, चूजे के पर हैं, उसको कहते हैं रीछ अरबी में। तो ये उसको रीछ जीनत होते हैं, खूबसूरत लगती है चिड़िया उन्हीं परों की रियाज, परिंदे खूबसूरत लगते हैं और फिर उनको सर्दी गर्मी से बचाते हैं ये पर। लिबास इंसान के लिए शर्मगाह को छुपाने का जरिया है पहली बात, और दूसरी बात यह कि उसके लिए जीनत का सामान है और उसके लिए वो सर्दी और गर्मी से बचाव का सामान है। तो ये दो मकसद है, जिनकी जेब जीनत और उसका आराम, और यानी सर्दी के काबिल मुस्ते को छुपाना। इसमें पहली चीज को अल्लाह ताला ने पहले बयान फरमाया जो ज्यादा अहमियत की चीज है, यानी अब सबसे पहले मकसद है अपने जिस्म को छुपाना, अपनी शर्म की हिफाजत करना, अपनी हया की हिफाजत करना, पहला मकसद लिबास का ये है। और दूसरा मकसद है जीनत, जेब और जीनत और आराइश और आराम देना, ये दूसरा मकसद है, पहला मकसद नहीं। अब लोग लिबास का सही तस्वीर आपको इस्लाम में दिया, कुछ लोगों ने लिबास को समझा रईस यानी जेब और जीनत का सामान बस, अब उसमें चाहे कितनी भी हयाई है, जैसे मगरबी अफवाम लिबास में जीनत तो है, फैशन शो हो रहे हैं, मॉडल शो हो रहे हैं, तरह तरह के सीधा जेब लिबास लड़कियां पहन पहन के दिखा रही हैं, उसमें जीनत का तो अंसुर है, आराम का अंसुर है, लेकिन तसत्तुर का नहीं। जिसमें सारे आजाद रहना है, जो छुपाने चाहिए वो सारे के सारे रहना है, छुपाया नहीं जा रहा। कुरान करीम अव्वलीन मकसद करार दे रहा है तसत्तुर को, यानी लिबास का पहला मकसद जो है वो ये कि जिस्म के काबिल शर्म से छुपाए जाए, ये लिबास का पहला मकसद। युवारी सवआतुकुम, जिस्म के काबिल शर्म से छुपाए जाए, अपनी शर्म हया की हिफाजत की जाए, ये है पहला मकसद। वरीशा, और जीनत बने ये तुम्हारे जिस्म के लिए और आराम का, ये है इसका दूसरा मकसद। किसी ने इसको सिर्फ रीत समझा है, किसी ने इसको सिर्फ तसत्तुर का सामान समझा है। गुजरी आप लपेट लीजिए इससे तसत्तुर हो जाएगा, आपके जिस्म की आजाद छुप जाएंगे, लेकिन उससे जीनत नहीं होगी, आपकी शख्सियत में वकार नहीं आए, आप खूबसूरत नहीं लगेंगे, शराफत नहीं आएगी, आपकी शख्सियत नहीं निकलेगी। कुरान कह रहा है ये गलत है, लिबास सिर्फ तसत्तुर के लिए नहीं है बल्कि वो जीनत के लिए भी। कुछ लोग लिबास को सिर्फ जीनत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे मगरबी अफवाम है उनकी औरतें कपड़े बड़े बड़े जेब पी रही हैं, लेकिन उसमें पर्दापोशी का मफहूम नहीं, जिसमें जो मस्तूर आजा है जिनको छुपाना चाहिए वो ही सब ज्यादा जाहिर है उनके लिबास में। उन्होंने लिबास का मकसद करार दिया रीस सिर्फ, लेकिन तसत्तुर को नहीं, कुछ लोगों ने तसत्तुर को दिया लेकिन रीस को नहीं दिया। और हमारे जो बिरादरान वतन है जो लिबास के नाम पर बाबर ने भी लिखा है जो लंगोटी जेब वतन करते हैं, उसमें ना तो रीस ही है ना तसत्तुर ही है,
ना तो आदमी का आधा ही छुपते हैं, ना कोई रिवायती आती है, अजीब किस्म का एक लिबास है, कोई आराम वराम नहीं है, बस एक ही आराम है कि जब आदमी ऊपर चढ़ रहा हो या उतर रहा हो तो ज्यादा हवादार साबित होता है उनका। ना तो उसमें तसत्तु है ना उसमें रीत, दोनों ही मकसद बहुत है उनके। इस्लाम कहता है ये दोनों मकसद होने चाहिए तुम्हारे लिबास, तुम्हारे काबिले जो मशहूर आगा है वो भी छुपने चाहिए और तुम्हारी शख्सियत जैसे वकार हो उसमें भी मिलना चाहिए। ये तो ये वारी तो आज तुम वरी था, और कुरान करीम इस तसव्वुर की नफी कर रहा है कि नंगा रहना कोई काबिल फख्र नहीं है। बाद मुजाहिद ने तो नंगा रहने को गृहनवी की इबादत करार दिया, कपड़े उतार फेंकी इसकी बड़ी इबादत इनके नजदीक कोई नहीं। एलो राजंटा के गार देखें आप, गुफाएं देखें जो हमारे बिरादरान, ये तो आगा एजेंसी को पूछ डालते हैं, और सितम तो ये है कि औरतों से मर्दों के आगा को पूछवाते हैं, मर्दों से औरतों के आगा को पूछवाते हैं। ये सितम शिवलिंग की पूजा हो रही खासतौर से औरतों के बीच आएंगी। पूरे मजहब की बुनियाद जो है सहबानियत और गृहनगी उनके मजहब का जूस है। आप देख नहीं सकते उनकी जो मंदिरों में, मतलब अजंता के मंदिरों में जो तस्वीर है ना दीवारों पर, कोई इंसान उसको देख नहीं सकता, इसलिए बहुत से इतनी गहना ये मजहब। आचार्य रजनीश जो है बाकायदा बड़े बहुत बड़े मजहबी मुफक्किर, पुणे में उनका आश्रम है, पूना फाउंडेशन, आशु फाउंडेशन, उनका तो मजहब ही ये है कि नंगे रहिए, बस यही इबादत है। कपड़े का तार जिसम पर नहीं होना चाहिए। टीवी वाले पहुंच गए उनसे इंटरव्यू लेने के लिए, तो उनका इशार था कि नहीं मैं तो यूं ही नंगा रहूंगा इंटरव्यू दूंगा। लोगों ने कहा ये तो गलत है, मुकदमा उन पर चला गृहनगी का, कोर्ट में गए तो उन्होंने कहा तो हमारा धर्म है और भारत के आईन में धर्म में मुदाखलत नहीं की जा सकती है, नंगे खड़े हैं दौड़ेंगे, जजों की आंखें झुकी जा रही हैं, वकीलों की आंखें झुकी जा रही हैं, इनके हमारा धर्म है। मैंने खुद देखा एक बार मुजफ्फरनगर में एक मजहबी बालियों के छोटी तस्वीर लाए, मजहबी महात्मा धर्मात्मा थे कोई, तो भाई से सोच रहा पूरा शहर डेकोरेट हो रहा है, यानी क्या है क्या चीज है, लड़कियां सच बन के जा रही नंगे पैर, ना तो खदा लड़कियां जो कुंवारी लड़कियां नंगे पैर जा रही, जोक बिल्कुल पार्क की तरफ मालूम हो कि आज कोई रिश्वत जी आ रहे हैं यानी कौन आ रहे हैं, ठीक है हम जाकर देखें। तो एक साहब अच्छे खासे जवान खाए पिए सेहतमंद कहीं से गुजरे बड़ी छान है बेनियाजी के साथ, जिसमें का एक तार उनके तरफ और घेरे गए उनको खवातीन, खवातीन भी वो गैर सकते लड़कियां, उसके बाद बेचारी वैसी खवातीन जो चार रफ्तार किस्म की थी, उसके बाद जो थे वो मर्द सबसे आखिर मर्दों का नंबर था, और सबसे आगे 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 थी वो लड़कियां जिन्हें सबसे पीछे होना चाहिए वो सबसे आगे रखती है। मजहब के पर्दे में औरियानियत की तलकीन, मजहब के पर्दे में फहाशी की तालीम दीगर मजाहिब ने अपनाई और तकलीफ हुई, और जनाब इस स्टेज पर खड़े हुए मजमा नीचे बैठा वो ऊपर बैठे, और इतना भी होता तो ठीक था खड़े होकर तकलीफ, और इतना भी होता तो ठीक था जो सीधी तकलीफ फरमाई आप। मैंने कहा ये धर्म एक इस्लाम है जो कहता है कि गृहनगी का कोई ताल्लुक तकद्दस से नहीं, गृहनगी तकद्दस नहीं है, इंसान की फितरत में शर्म हया है, और शर्म हया का तहफ्फुज़ करना ये इंसान का बुनियादी है, यही चीज है जो आदमी को जानवर से मुमताज करती है। जानवर है, जानवर के भी फर होते हैं, परिंदों के फर होते हैं, बाल होते हैं, खाल होती है उनकी, उनके लिए खाल लिबास का काम देती है, परिंदों के फर लिबास का काम देते हैं, लेकिन वो सिर्फ रीत होते हैं यानी उनकी खूबसूरती के लिए होते हैं और उनको सर्दी गर्मी से बचाने के लिए होते हैं, उनको तसत्तुर के लिए नहीं होते हैं, कोई आगा मकसूद का छुपाना मकसद नहीं होता, जानवरों में इसकी कोई अहमियत नहीं है। उनके यहाँ अहमियत यह है कि लिबास रीत बन जाए उनके लिए, यानी जीनत का सामान बने या सर्दी गर्मी से बचाए। आजकल के जदीद मुफक्किर भी इंसान को हैवान की जगह ले जा रहा, वो कह रहे हैं लिबास का मकसद जो है वो खाली जीनत है, ये जीनत होना चाहिए जैसे जानवरों के लिए जीनत है पर, या आराम सर्दी गर्मी का जैसे जानवरों के लिए है, आदमी को जानवर की जगह रखे दे रहे, बस ये मकसद है। चलाओ कोई मकसद जदीद थिंकर जो है खलील जबरान साहब बहुत बड़े थिंकर हैं, एक क्रिश्चियन थिंकर हैं, और वो फरमाते किताब है मेरी सुनो किताब, उसको फरमाते हैं कि ये हवाएं इसलिए नहीं चलती हैं कि तुम्हारे कपड़ों से लौटकर वापस हो जाएं, और ये धूप की गर्मी इसलिए नहीं निकलती हैं कि तुम्हारे कपड़ों से टकरा करके मुरझा जाएं, ये गर्मी तुम्हारे जिस्म से लिपटना चाहती हैं, ये हवाएं तुम्हारे जिस्म को आगोश में लेना चाहती हैं, यानी कपड़े उतार फेंको और हवाएं और धूप जो है वो हासिल करें। ये संवाद बाकायदा ही है हमारा, ये फैशन है आज के मुफक्किरीन फरमाते हैं कपड़े आप उतार फेंकिए सेहत का बेहतरीन तानिश है, संवाद हो रहा है, आप क्लब में जाइए नहा रही है खवातीन,
बिजली पहनकर हर एक कहीं तो बिजली उतार फेंक देती है, ज्यादा जहाँ मॉडर्न है, ज्यादा जहाँ दानिश्वर है, ये शैतान का प्रेम, ये शैतान इसको दानिश्वर और तरक्की करार दे रहा है। सन बात इसको कहते हैं, फ्रेंच बात इसको कहते हैं, ये फ्रेंच बात है, ये करार है। ये हमारे हिंदुस्तान में तो हमेशा से ये फैशन रहा है, फ्रेंच बात है। और बच्चे तो गाँव में देहात में 11-12 साल के बच्चे अभी फ्रेंच बात करते हैं, ये तो हमारी कदीम कल्चर है, कोई नई बात नहीं है जो कदीम नहीं दे रहा है। इस्लाम लिबास का सही कॉन्सेप्ट आपको दे रहा है कि वो सवात के लिए वारी सवात ही तुम नंबर एक, सबसे पहला मकसद ये है कि तुम्हारे सदर को छुपाए, तुम्हारे शर्म हया की हिफाजत करे। दूसरा मकसद ये है कि वो तुम्हारे लिए जीनत का सामान बने। ये भी नहीं कि खाली बस सदर ही छुपा लिया, गुदर लपेट लिया, अपने बस हो गया काम। मैं लिबास से आपकी कसरत में वकार आना चाहिए, लिबास मौजूद होना चाहिए, खूबसूरत होना चाहिए। दुनिया से इस्लाम जो है आपको निकाल के फेंक देना नहीं चाहता, तो देखिए कितना मोतदिल तसव्वुर है। ना वो राहिबों का जोगियों का सके बस बदन ढक लो, ना मगरबी मुफक्किरीन का सके उतार के फेंक दो कपड़े, बस खूबसूरती का ख्याल रखो, बल्कि दोनों के साथ कंबाइन करके इस्लाम चल रहा है। ये वारी सवाती तुम वारी वलिबास तकवा जालिक खैर, और तकवा का जो लिबास है दरहकीकत वही बेहतर होता है। तकवा का लिबास यानी एक इंसान के जो अंदरूनी लिबास है बातिन में शर्म हया जो इंसान चाहता है, यही लिबास हकीकत में जब इंसान के दिल में आता है तो बाहर ही जाहिर लिबास की शक्ल में नमूदार होता है। जब अंदर ही से आदमी नंगा हो तो बाहर भी नंगा रहना चाहता है, अंदर से उसके अंदर बेहयाई है, बेशर्मी है, बाहर लिबास की क्या जरूरत है। शैतान ने इसलिए उतारे कपड़े आदमी के कि अंदर से बेहयाई आए। जब ऊपर के कपड़े उतारते हैं तो अंदर बेहयाई आती है, जब अंदर बेहयाई होती है तो ऊपर के कपड़े उतारते हैं। पहले आदमी अंदर हया का लिबास पहनता है, बाद में कपड़ों की शक्ल में जाहिर होता है। इस बात को अच्छी तरह जानते हैं मगरबी अकवाम कि इंसान को हया से महरूम करने का तरीका यह है कि कपड़े उतार दिए जाए, और जब जब कपड़े उतर जाएंगे तो इंसान के लिए गुनाह का दरवाजा खुल जाए, खुल जाएगा तो इंसान खैर खैर की कमी से बेनियाज हो जाए। इसलिए वो सबसे पहले कपड़े उतरवाने की कोशिश करते हैं, औरत के कपड़े उतरवाने की कोशिश करते हैं। ये स्टार कल्चर है, क्या है केबल कल्चर का जो हमला है आपके ऊपर, आप देखें स्टार कल्चर में जितने प्रोग्राम आते हैं, जी टीवी में जितने प्रोग्राम आते हैं, वो क्यों क्यों कपड़े उतार उतार के दिखा रहे हैं अपनी माँ बहनों के, हमें अपनी माँ बहनों को सबके कपड़े हिंदुस्तानियों से नहीं कह रहे आप अपने कपड़े उतारिए, वो बिल्कुल नहीं कह रहे हैं। वो तो अपनी माँ बहनों के कपड़े उतार रहे हैं कि देखिए हमारी बहनों को मुलाजा कीजिए, इनका जिस्म देखिए, इनकी टांगे मुलाजा कीजिए, इनके हाथ मुलाजा फरमाइए, कैसी खूबसूरत है हमारी माँ बहन, आपसे कुछ नहीं कह रहे हैं। पहले उन्होंने आपको चाय पिलाई, जब इंडिया में चाय का रिवाज नहीं था तो सबको फ्री चाय पिला देते थे, कि बाद में जब ये आदि हो जाएंगे तो खुद ही चाय पियेंगे, हमसे नहीं कहेंगे फिर। अभी फिलहाल वो अपनी माँ बहनें दिखा रहे हैं ताकि कल को आप खुद अपनी माँ बहनों को नंगा करेंगे, देखा देखी फिर वो आपकी माँ बहनों को मुलाजा करेंगे। रिश्वत में अभी अपनी औरतें आपको दिखा रहे हैं ताकि कल को आपकी औरतें देखें। ये एक कल्चरल एक्सचेंज है, कपड़े उतरवाएंगे आपसे वो ताकि आपके अंदर जो ये एक खुदा ने मुहाफिज दिल को करार दिया है, जो तकवा जो फेडरेशन में फर्क करता है, ये हया जो गुनाह से आपको बचाती है, ये हया आपकी मर जाए। इसलिए हम सब जानते हैं सबसे पहले औरत के कपड़े उतरवाते हैं आजादी के नाम पर। बेहयाई आएगी तो हर चीज आएगी, बेहयाई आएगी तो दीन दुखद हो जाएगा। ये नफ्सियाती राज को अच्छी तरह जानते हैं, तो ये सबसे बड़ा टेक है। शेर में, शायरी में, गीत में, गजल में, फिल्मों में, टीवी पर, हर जगह कपड़े उतारने की जद्दोजहद जारी है कि किसी तरह कपड़े उतर जाए। और जब कपड़े उतरेंगे तो सब चीज उतर जाएगी, सब चीज अंदर का लिबास तकवा भी उतर जाएगा। इसके सदन अच्छी तरह जानता है तो वो लिबास तकवा डाले का खैर कुरान कह रहा है, तकवा का लिबास इसकी तहफ़ करो, दिल से जाहिर में जो तुम्हारे तकवा छुपा हुआ है, ये जो अल्लाह ताला ने एक महाफिज तुम्हारे दिल में पैदा किया, ये जो खैर में फर्क करता है इसकी हिफाजत करो, यही तुमको गुनाह से बचाएगा। इसको बचाओ, अपने निगाहों की पाकदामनी की हिफाजत करो, निगाहों को पाक रखो। शैतान ने तुम्हारे बाप के कपड़े उतरवा कर यही कोशिश की थी कि तुम्हारी निगाहें बेराहरा हो जाए, कि तुम्हारे अंदर बेहयाई के जज्बे पैदा हो जाए, यही कोशिश की। वही एक बार फिर करेगा क्योंकि वो तुम्हारे बाप के साथ ऐसा कर चुका है। तो लिबास तकवा तैयार करो, पुराने करीम ने किसी लिबास के ऊपर कोई कैद नहीं लगाई, आप ये पहनिए ये मत पहनिए, कोई टेलर मास्टर या कोई कटिंग कोई जाविया नहीं दिया गया है इस्लाम। खूब अच्छी तरह याद रखिए, लिबास के लिए उसूल दे दिया अल्लाह ताला ने कि वो रीक है यानी जीनत है, और वो तसत्तुर के लिए है, बस बुनियादी उसूल दे दिए। लिबास से आपका सदर छुपना चाहिए, लिबास से आपकी जीनत होनी चाहिए, लिबास से आपके सिंफी तशक्कुस का पहचान होनी चाहिए। जनखे नहीं है, आप मर्द हैं, आपको औरतों का लिबास पहनने की जरूरत नहीं है,
औरतें हैं उनको जो है जनखा बनने मर्दों का लिबास पहनने की जरूरत नहीं है, तशब्बो नहीं होनी चाहिए, दूसरों का लिबास अपनाने की आपको जरूरत नहीं है, दूसरी कौमों का जो मजहबी इम्तियाज है अगर आप वो पहनने लगे इसके मतलब आप उनसे मरूब हो गए हैं, आपको दूसरों की तहजीब अच्छी लगती है, आपको दूसरे अच्छे लगते हैं, जब तहजीब अच्छी लगती है तो उनके नजरियात भी आपको अच्छे लगते हैं। ये उसूल दिए हैं इस्लाम ने, बस चार उसूल दिए हैं। आपके लिबास में तफाखुर नहीं होना चाहिए, यानी ऐसा लिबास नहीं होना चाहिए कि जिसको पहनकर वो लोग जिनके पास जो उस लिबास को फराहम नहीं कर सकते उनके अंदर एहसास कमतरी पैदा, ऐसा लिबास पहनने की इजाजत नहीं, सियासी के लिबास पहनने की इजाजत नहीं, तखनों को नीचे पजामा करने की ममानत, इसीलिए कि हुजूर अकरम के जमाने में कपड़ा नहीं था, बहुत कम कपड़ा, कपड़ा जो था इमारत की अलामत था, किसी के पास इतना कपड़ा तो होता नहीं था कि पूरे पजामा पूरा कुर्ता सी ले, इतना कपड़ा तो होता नहीं। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा ने एक जोड़ा सिलवाया सवा दिरहम में, वही जोड़ा सारे मदीने में जाता था हर शादी के अंदर, यह किल्लत का आलम था लिबास। ऐसे माहौल में टखनों के नीचे पजामा लिबास जूर चार चार आस्तीन लगवाते थे अपनी इमारत का इजहार करने के लिए, आपने मना फरमाया कि तकब्बुर, तकब्बुर वाले जन्नत में नहीं जाएंगे, ये आपने मना फरमाया। तो मालूम हुआ कि तफाखुर जिस लिबास में है वो मना है, तसत्तुर जिसमें नहीं है बिरहना, जीनत तो बहुत है मगर जिस चीज को छुपाने की जरूरत है वही चीज जाहिर है उसमें, उसकी मानियात तशब्बुह की मानियात है। वो लिबास जो दूसरी कौमों का इम्तियाज है, दूसरी कौमों की पहचान है, आप उसे अपनाए, पता ही नहीं चले कि कौन है, ये पता नहीं चले आप मर्द हैं या औरत हैं, ऐसा लिबास पहनने की पहचान होनी चाहिए कि आप मर्द हैं या औरत हैं, इसलिए तशब्बुह को मना किया गया। मालूम नहीं हो रहा है तशरीफ जा रहे हैं कि पता नहीं आप आ रहे हैं कि पापा आ रहे हैं, तो क्या फायदा है लिबास, आदमी की पहचान नहीं हो रही है, दूसरी बात हिंदू है कि मुसलमान है पता नहीं चल रहा, ऐसा लिबास पहनने की इजाजत नहीं। आपके लिबास में एक ऐसा उंसुर होना जरूरी है जिसकी ये पहचान हो कि आप मुसलमान है। मैं कहता हूँ मिसाल के तौर पर टोपी है, इस दौर में बालदार टोपी है मिसाल के तौर पर, यह जाली की टोपी पहनते हैं, ये पहननी चाहिए मुसलमान को, उनके लिबास का लाजमी उंसुर होना चाहिए। लिबास में कोई एक ऐसा हिस्सा आपकी जरूर होना चाहिए कि पहचान तो हो जाए कि पता नहीं कि सलाम करें कि नमस्ते करें, मालूम ही नहीं होता, घूमते रह जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये धोती पहन के आप आ रहे हैं पता ही नहीं चल रहा है, पहले तो नेकटाई को मना करते थे कि ये ईसाइयों की पहचान है, बाद उलमा ने मकरूह कहा, बाद नजायज कहा, बाद हराम कहा, अभी भी उलमा में खिलाफ आया था नेकटाई के लिए, तो कि नेकटाई ये जो लगाते हैं कि ये मकरूह है कि नहीं। कोई भी ऐसा लिबास नेकटाई हो कि बगौल एक तरफ निगार के वो बैग टाई हो जो पहन रही है गैर मुस्लिम हजरात, वो आप धोती पहन के फिर घूम रहे हैं, इसकी इजाजत आपको नहीं होगी, क्योंकि दूसरे को पहचानने में दुश्वारी हो जाएगी ये मुसलमान है कि हिंदू, इसकी इजाजत आपको नहीं होगी। औरत है कि मर्द है ऐसा लिबास पहनने की इजाजत आपको नहीं होगी। लिबास पहनकर भी आप बहना रहे ऐसा लिबास पहनने की इजाजत नहीं होगी। तफाखुर जिस लिबास में हो उसकी इजाजत नहीं होगी। ये चार उसूल इस्लाम ने दिए हैं। अब उसके बाद जो चाहे पहनी है, आप जो चाहे पहनी, उसकी कोई कटिंग नहीं, लोग कहते हैं साहब ये है वो है, ये नहीं पहन सकते वो नहीं पहन सकते, ये उनका लिबास है वो उनका लिबास है, अब मैं शेरवानी पहना हूँ ये कौन सा हुजूर का लिबास, ये टोपी कौन सा हुजूर का लिबास, अब ये शेरवानी क्या है। हिंदुस्तान के राजे महाराजे पहना करते थे, पहले राजे महाराजे पहने, बहुत से राजे महाराजों ने पहना, उसके बाद बैंड मास्टर पहनने लगे, बाजा बजाने वाले, उसके बाद उलमा इकराम पहनने लगे, तो अब ये हुजूर का लिबास होगी, लेकिन अब उलमा की पहचान बन गया। तो लिबास में कोई वो नहीं, यानी कोई लिमिटेशन नहीं है लिबास में, ये चार उसूल मौजूद रखना है, तफक्कुर होना चाहिए और जीनत होना चाहिए लिबास को, तो मजहरा नहीं कि मालूम सरकस से जोकर आ रहे हैं, ऐसी इजाजत नहीं। आदमी का अपना चेहरा बिगाड़ना, अपने जिस्म को मजाक के अंदाज में पेश करना शरण जायज नहीं है, बिल्कुल जिसमें आदमी का मजाक बने ये शरण जायज नहीं। आदमी अपने आप को झूका बना ले, इसकी इजाजत नहीं। हुजूर अकरम के पास तशरीफ लाए साहबी, आप बैठे थे नागवाई साहब ने मुंह फेर लिया, बाल बिखरे हुए थे उनके, दाढ़ी के बाल परेशान थे, आपने फरमाया, उनसे तो नहीं कहा साहबी से, दूसरे साहबा से आपने फरमाया, क्या इस शख्स के पास कंघा नहीं है सबने बाल काट ले, और क्या किसी के पास पानी नहीं है जिससे अपना मुंह धो ले, ये आपने कहा नागवारी के तौर पर। फिर वो साहबी तशरीफ ले गए और अपने बाल संवारे तराशे और नहा धो करके आए, तो आपने फरमाया क्या तुम्हारी हालत उस हालत से बेहतर नहीं है जिसमें पहले तुम थे। हुजूर वसल्लम जो है लिबास के मामले में, वजाफता के मामले में बहुत नफासत आपने लिबास की, बहुत नफासत, अपने अमामे के नीचे आप बालों में हमेशा
तेल आप क्योंकि लगाते थे तो अमामे के नीचे के तेल का असर ना आ जाए उसके ऊपर, सफेद उस पर आप एक कपड़ा रखते थे, कपड़ा रखते थे उसको बचाने के लिए। तो हजरत सिद्दीका फरमाती है कि कभी वो कपड़ा तेल से आलूदा नहीं देखा गया, हमेशा साफ, हमेशा साफ रहता। तो सफाई सफाई जो है वो इस्लाम की पहचान है। लिबास में नजाफत, सफेद लिबास को आपने पसंद फरमाया इसलिए कि सफेद लिबास जो है शराफत और पाकीज़गी का निशान है। हमारी तरह छोड़िए, कपड़े में जितने धब्बे लगे हों, जितने नापाक कपड़े हों, वो आदमी बहुत ही नेक माना जाता है, बहुत नेक है। छह महीने कपड़े मत धुलवाइए, तीन महीने मत नहाइए, और आप मंजन मत कीजिए, मिसवाक मत कीजिए, टूथब्रश मत कीजिए। दांत आपके खड़े हुए हों, चेहरा आपका खड़ा हो, लिबास आपका खड़ियल हो, तो आप बिल्कुल अल्लाह वाले हैं, आप जो कहेंगे वो पूरा होगा। ये इस्लाम का जरूर नहीं, नजाकत नजाफत मिलना अपहार मिलना लिबास को अलान करना ये वारिस वाकिस में वरी था। असर भी छुपे तुम्हारी जीनत भी, तुम्हारी शख्सियत में वखार आए, ये काम आए, ये मकसद लिबास शख्सियत को वखार देने का। अब उसकी तराज फराज क्या हो, क्या कठिन हो, उसकी ये आपके पास भेज दिया गया है। हर मुल्क के लिबास एतबार से होता है, लिबास हर मुल्क के एतबार से होता है, कहीं गर्मी पड़ती है, कहीं सर्दी पड़ती है, ऐसे लिबास कैसे दे सकते, ऐसे लिबास हर जगह नहीं चल सकता। अब गर्म मुल्क में मसलन एक अरब का जो लिबास है, अगर कहीं आप ताशकंद में पहन लेंगे तो आप जो है आइसक्रीम मिल जाएगी आपकी, आप अनवैन हो जाएंगे उसे पहन कर, कैसे आप जिंदा रह लेंगे। और इस्लाम जो सारी दुनिया के लिए आया है वो कैसे दे सकता है आपको ऐसी तालीम, तो जुगराफी के लिबास से होता है लिबास। बस आपको ये रहनुमा एक गाइड उसूल दे दिए गए, तफाखुर नहीं होना चाहिए उसके अंदर, तशब्बो नहीं होना चाहिए। किसी कौन का पहचान होती है जो मजहबी तशब्बो का आप समझ लें, तशब्बो क्या चीज है, पैंट शर्ट आप पहनते हैं क्या ये तशब्बो है, इस जमाने तशब्बो नहीं है इसमें। कोई भी आदमी पैंट शर्ट को देख के नहीं समझता कि कोई क्रिश्चियन जा रहा है, नहीं समझता, तमाम दुनिया का आलमी लिबास हो गया है, याद इसको पहनना ऐसे ही जैसे ही मैं शेरवानी पहन रहा हूँ। पहले हिंदू राजे महाराजे पहनते थे, अब उलमाए किराम पहन रहे, तो तशब्बो तो नहीं है ये, क्योंकि उन्होंने बलवा हो गया, सब पहनने लगे, लिहाजा वो तशब्बो के दायरे से निकल गया। अब जो टाई के सिलसिले में एतराज़ करते हैं थोड़ा उलमा, वो ये मान के करते हैं कि ये टाई नहीं है, वो किरात है, जो जो ईसाइयों की मजहबी अलामत होती है, और चूंकि मजहबी अलामत है इसलिए नाजायज है। कुछ लोग कहते हैं मजहबी अलामत नहीं है किरात, बल्कि एक लिबास का जूस है वो नाजायज कहते हैं। बल्कि इतना बड़ा पता नहीं है, इस्लाम ने जो उसूल दिए हैं वो ये दिए हैं, ये उसमें एक तो तफक्कुर होना चाहिए, आपका सफर छुटता है, और तफाखुर ना हो, बेहद महंगा लिबास नहीं है, बेहद कीमत, और उसके साथ तशब्बो नहीं होना चाहिए, किसी मजहब के साथ किसी मजहबी अलामत की पहचान ना हो। बासी जैसे बांध रहे रुमाल आप बांध के आ गए, रुमाल तो ये जैनी है, इसी क्या है, कोई आदमी कंफ्यूज हो रहा है, इसकी इजाजत नहीं, ये ना जाए। उसके बाद जो कुछ भी है वो सब जायज है आपके लिए, हर लिबास जायज है दुनिया, वही तो अल्लाह ताला फरमा रहा है। आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम पूरी जन्नत में सब जगह जाओ, तुम्हें किसी चीज़ की मानियत नहीं है, इस दरख्त के पास मत जाना है, अल्लाह तकरबा हदीस है, इस दरख्त के पास मत जाना। इसका मतलब ये था कि तमाम जन्नत तुम्हारे लिए खुली हुई है, मैं किसी चीज़ से रोक नहीं रहा, मैं तो सिर्फ तुम्हारी वफादारी की आजमाइश के लिए एक अलामत का इंतखाब कर रहा हूँ, इस सिर्फ प्रयोग नहीं। ये गोया इस बात की अलामत थी कि जिस दुनिया में तुम जा रहे हो वहां भी दुनिया की सारी चीजों से मैं तुमको रोकूंगा नहीं, ये मत खाओ वो मत खाओ, सब चीज खाने की इजाजत दूंगा, सब चीज पहनने की इजाजत दूंगा, दुनिया की हर चीज से फायदा उठाने की इजाजत दूंगा, बस दो एक चंद रुकावटें लगाऊंगा, उन्हीं रुकावटों में मेरी इताअत और मेरी नाफरमानी की पहचान थी। आदम अलैहिस्सलाम को एक ट्रेनिंग इस बात की कराई गई कि औलाद तक्वा हासिल हो जाए, उसी को लाने फरमाया कि लिबास तक्वा से होशियार रहना है, शैतान तुमसे यही जज्बा छीन लेना चाहता है, बस अंदर से शर्म छीन ले, जब शर्म छीन जाएगी तो ऊपर के कपड़े भी उतर जाएंगे, जब ऊपर के कपड़े उतर जाएंगे और निगाह का पानी मर जाएगा तो फिर हर गुनाह के लिए तुम प्रिपेयर हो जाओगे, फिर कोई चीज तुम्हें रोक नहीं सकेगी, फिर कोई बात समझ में नहीं आएगी, कुरान की कोई आयत और हुजूर की हदीस तुम्हारे दिल पर असर नहीं करेगी, कल्चर की चमक दमक असर नहीं करती। हमने देखा है चुनाव जो हजरात मुसलमान तो माशाल्लाह ऐसे में बड़े बड़े फराग दिल रहते हुए, जहाँ एक डेढ़ लाख रुपया मुसलमानों के पास आया, सबसे पहले बेगम साहब स्टूडियो के पीछे बैठती है नकाब उठाकर, एक लाख रुपये, दूसरे लाख में अफजे थानी की स्कीम बनाते हैं मुसलमान साहिबान, पता ही नहीं चलता। सबसे ज्यादा पाकिस्तान में आप जाइए तो लगता है कि मुसलमान मर्द जो है वो तो कमाने के लिए पैदा किए गए, औरतें मेकअप के लिए पैदा की गई, वही हम अपने ओखला में देखते हैं, जहाँ जरा थोड़े से पैसे आए कारोबार चल निकला, जरा किसी चीज़ में ज्यादा फायदा हो गया, कोई चीज़ स्टार्ट कर ली थी ज्यादा फायदा हुआ, इतना फिटेट हो गई कपड़े उतारे फेंक दे रही, ज्यादा फायदा हो जाएगा तो मालूम कपड़े बिल्कुल उतार के फेंक देंगे। तो ये जो है जिसको लोगों ने कल्चर नाम रखा है, ये शैतान का बहुत बड़ा फ्रेम है। शैतान जानवरियत को हैवानियत को आपके सामने कल्चर की अलामत बना के पेश कर रहा है,
बल्कि यूं कह रहा है कि यही है दानिश्वरी और कपड़े पहनने में जिहालत है। क्या तकियान होती है कपड़े पहने से, ये कोई बात थी? अरे सब इंसान एक जैसे होते हैं, इंसान किस कदर गैरियत की बात, हमने मुझे उसने देखा है। हमारी ओखला में जो फाइव स्टार सोसाइटी तश्कील पा रही है उसमें ये है, यही कोई बात हुई कि घर के ऊपर आए तो भारती जो है बेगम साहबा ने कह दिया कि नहीं ऑफिस जाए शाम को आइएगा 5 बजे के बाद, ये कोई बात थी? घर में बुलाएं, अंदर बात करें, ये है वह है, अपने घर वाले ही कहाँ समझे। अगर यहाँ तरफ मेरा ये वही बचा देना चाहता है जहाँ देखिए इसको लगा लगा कर रहा है, ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा। ये खुदा की पहली हिदायत जमीन आया चलना, जो खुदा ने शुरू में हिदायत की थी इंसान को जमीन पर उतारते वक्त ताकि वो नसीहत पकड़े। याद रखे इस बात को, शैतान कहाँ हमला करेगा, तुम्हारी कमजोर रग कौन सी है, ये तुम्हारी कमजोर रग है, कमजोर रग कौन सी है, ये तुम्हारी कमजोर रग है, कल्चर के रास्ते से वो तुम्हारे जहन को बदलता है, तुम्हें दिन से महरूम करता है। आदमी की बीवी खुशी होते कहता है वाह दोस्तों ने मेरे देखा ही नहीं, तो कोई मजा तो आया नहीं, जरा रो पड़े तब तो बात है। याद रखिएगा सर आप आइए अपने इनसे देखा जाए, इस बार आ गई और उसकी बात आपने सोचा है जरा चमक दमक हो, जरा खाओ लेके मार्केट में घूमो, जरा बीजियाँ गिरे दूसरों के दिल के पत्ते बात बनती है, इसके साथ में लेके चल रहा है। अब बाद में एक ऐसे मौलाना को ढूंढता है जो कहते हैं हाँ सदा वजा इस्लामी कह रहे कर, उसके बाद आदमी फिर सोचता है यार वो सब बाल तो खुल ही जाते हैं, बाल में क्या है। फिर धीरे धीरे आदमी मजहब से हट करके मजहब के खिलाफ हो जाता है, यार ये भी कोई बात हुई हराम मजहब टांग आता है, हर चीज में ये मत करो मत करो मत करो, छोड़ छोड़ो मेरी बीवी तो बाहर निकलेगी, कपड़े भी उतारेगी, डांस भी करेगी, क्लब भी करेगी और मजहब को सलाम कर लेगा। आज तमद्दुन का सफर जो कल्चर से शुरू होता है वो मजहब से बगावत के ऊपर जाकर खत्म होता है, लोग इस बात को समझते हैं। बेहयाई से शुरू होता है वो कल्चर जो बगावत का दीन से खत्म होता है, बेहयाई से शुरू होता है। अल्लाह ताला फरमाया तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा तुम अपने आप को हुदूद में रखो, अपने आप को हुदूद में रखो, वाले भाई ये तुम्हारे लिए बेहतर है। और आगे फरमा रहा है या बनी आदम ऐ आदम के बेटो लायफ शैतान शैतान तुम्हें कहीं भटका न दे। ऐ आदम के बेटो याद रखना बाप का दुश्मन दुश्मन होता है, तुम्हारे बाप को बहकाया था इस शैतान ने, तुम उसी आदम के बेटे हो। कैसे बहकाया था, कैसे कपड़े उतारे थे, ये आदम के बेटो जिसने तुम्हारे बाप के कपड़े उतारे थे एक बार वो बेटे को कपड़े भी उतारना चाहता है। इसलिए अल्लाह ताला आदम के बेटो कह रहा है, इंसानों नहीं कह रहा है, ऐ आदम के बेटो तुम आदम के बेटे हो, तुम्हारे बाप के कपड़े उतरवाए थे इस शैतान ने, और बाप का दुश्मन हमारा दुश्मन हुआ करता है। ये कितनी बड़ी बेगैरती की बात होगी कि बाप के दुश्मन को हम न सिर्फ दुश्मन नहीं समझे बल्कि उसको अपना सबसे बड़ा दोस्त और खैरख्वाह समझे और उसके बताए गए उसूलों के मुताबिक जिंदगी बसर करें अपने दुश्मन के, ये कितनी बड़ी बेवकूफी होगी। तो या बनी आदम ऐ आदम के बेटो लायफ़िरन्नकुम शैतान शैतान तुमको कहीं भटका न दे, कमा अखरजा अबवैकुम जैसा उसने तुम्हारे बाप से किया, जो अनुमान लिबास उसने उनके कपड़े उतरवा दिए तुम्हारे बाप। तो अपने बाप को याद रखना, अल्लाह ने हिदायत दी थी ली और वादीमा, वो उनके शर्म के हिस्से दिखाना चाहता था, एक दूसरे को शर्म के हिस्से दिखाना चाहता था यहां से, और आदम ने अपने शर्म के हिस्से को छुपाने की कोशिश की थी, जिसका मतलब यह है शैतान कपड़े उतारवाना चाहता था और तुम्हारे बाप ग्रहण की नहीं चाहते, वो तसत्तुर चाहते, शर्म उनकी फितरत में थी, हया तुम्हारी फितरत में शामिल है, तुम्हारी फितरत का जूस है, इसको याद रखना। ये तो शैतान ने जबरदस्ती हया से तुम्हारे बाप की लड़ने की कोशिश की थी दुश्मनी के नाते, तुम एक बार फिर कहीं उसके मशवरे में मत चलने लगे। ये अल्लाह ताला हिदायत दे रहा है, इन्नहु यराकुम हुवा वकबीलुहु मिन हैसु ला तरौनहुम, क्योंकि शैतान और उसका कबीला वहां से तुमको देखता है जहां से तुम उसको नहीं देखते, वहां से उसकी चालें समझ में नहीं आती, वो वहां से वार करता है कि पता भी नहीं चलता कि यहां से शैतान वार कर रहा, वो कल्चर के नाम पे वार करता है, तमद्दुन के नाम पे वार करता है, रहनुमा बन के आता है, फिलासफर बन के आता है, लीडर बन के और दानिश्वर बन के आता है, आपको पता भी नहीं होता ये दानिश्वर नहीं है शैतान है, ये फिलासफर नहीं है शैतान, ये फलसफे नहीं है शैतान के फलसफे है। इन्नहु यराकुम हुवा वकबीलुहु मिन हैसु ला तरौनहुम, वो वहां से आता है जहां से तुम उसको देख नहीं सकते, पहचान नहीं सकते, जान नहीं सकते तुम, तुम तो खो जाते हैं, बात तो बहुत प्यारी है, जैसे दानिश्वर आते हैं और चश्मा हिलाया और कह दिया, फ्राइड साहब ने कह दिया बेहयाई क्यों पैदा होती है, कपड़े से पैदा होती है बेहयाई, कपड़ा इंसान ने पहना इंसान में बेहयाई आई, हाथ हमने शुरू से दिखाया, हाथ को देखकर तो हमारे अंदर कोई शक पैदा नहीं होता, लेकिन चूंकि कपड़ा हमने पहना एक जगह पर इसलिए हमारे अंदर एक उसके अंदर से यानी तजस्सुस पैदा हुआ कि देखें क्या चीज को छुपाया जा रहा है, इस तजस्सुस से हया पैदा हुई, इसी से बेहयाई की दुनिया में आई, अगर ना कपड़ा होता ना सारे जज्बे होते,
आप मर्द औरत सब बराबर होते हैं, जैसा जिसम वैसे जिसम के सारे आजा होते हैं। आदमी हाँ बात तो माफूल है, वाकई जिस चीज से रोग अदा उसकी ज्यादा चाहत पैदा होती है। बेपर्दगी वाकई ये तो बेपर्दगी की बहुत बड़ी दलील है। औरत घर में होती है तो देखने को ज्यादा दिल चाहता है, सड़क पे आ जाओ तो देखने को दिल नहीं चाहता है, उसे ज्यादा दिन साथ रहे तो उसकी शक्ल देखने को दिल नहीं चाहता है, आदमी दो गज बच के निकलता है उससे। तो आसान इलाज यही है, औरत की कशिश खत्म करने का दूसरा कर लिया उसको। बात दलील तो माकबूल है शैतान की, औरत तो इसलिए अट्रैक्टिव है कि घर में छुपा के रख लिया इन लोगों ने, सड़क पे लाके डाल देते सारा अट्रैक्शन खत्म हो जाता। अब आप बाहर ले आए औरत को, अगली दलील क्या होगी? अभी तो इसमें अट्रैक्शन बाकी है, अभी इसके कपड़े को तो उतारिए ताकि अलग अट्रैक्शन भी खत्म हो जाए, हर चीज आपके लिए बिल्कुल आम हो जाए। जब आम हो जाए तो फिर आगे यूं कहेगा, हाथ से आपने मुसाफा चल लिया तो क्या हरज है, अगर आपने किसी को पानी पिला दिया तो क्या हरज है, अगर आपने इसकी कोई जिंदगी ख्वाहिश पूरा कर दी तो क्या हरज है, उसमें कौन सी बेहयाई होगी। एक जरूरत है भूखे को खाना खिला देना, प्यासे को पानी पिला देना, किसी की ख्वाहिश पूरी कर देना, ये तो बहुत बड़ा अखलाक है। इसमें बदअखलाकी की बात कौन सी है? दलाइल का सफर करते करते आपको वहां लेकर उस गड्ढे में ले जाके मारेगा जहां आपको पानी भी नहीं मिलेगा। ये शैतान के दलाइल की तकलीफ हुआ करती है। इन्नहु यराकुम व वक़बीलहु मिन हैथु ला तरौनहुम, वो वहां से वार करता है जहां से तुम देख नहीं सकते। और जो दुश्मन छुपा हुआ हो उसका हमला बड़ा शदीद होगा। दुश्मन अगर सामने हो तो पता है कि हमारा दुश्मन है, आप बचाव कर सकते हो, और जब आप दुश्मन को देख ना रहे हैं तो पता नहीं कहां से हमला कर दे, पता नहीं कौन सी दलील आपके दिमाग में घुसेड़ दे, क्योंकि आपको देख तो रहे नहीं, वहां तो आपके खून में दौड़ रहा है, आपके दलाइल में ढूंढ रहा है। वो शैतान पता नहीं फलासफर की शक्ल में भी हो सकता है, दानिशवर की शक्ल में भी हो सकता है, वो हजरत मौलाना की शक्ल में भी हो सकता है। शैतान का क्या है, हजार रूप बदलता है, हजार बहरूप बदलता है, उसको कोई देख नहीं सकता है, वो सबको देखता है। उसके मुकाबला करने की तरकीब तो यही है कि आप अल्लाह की पनाह में आ जाइए, जो सबको देखता है और उसको कोई देख नहीं सकता, उसकी पनाह में आ जाए। इन्नहु यराकुम व क़बीलहु मिन हैथु ला तरौनहुम, वो तुमको वहां से देखता है जहां से तुम उसको देख नहीं, वहां से हमला करता है तुम्हारे पास जहां से तुम उसको चेक नहीं कर सकते। इन्ना जालना शयातीन औलिया अलिल्लज़ीन ला यूमिनून, और शैतान को हमने उनका दोस्त बनाया है जो ईमान वाले नहीं होते। अल्लाह ताला बता रहा है आदम के बेटो, शैतान तुम्हें उस गड्ढे में ले आके मारना चाहता है, और कितने अफसोस की बात होगी कि तुम अपने बाप को दुश्मन को दुश्मन समझने के बजाय और उसको अपना दोस्त बना रहे हो। इतना ही करते खाली कि उसको दुश्मन ना समझते, तुमने तो उसको मुर्शिद पीरो मुर्शिद बना लिया अपना, जो वो कह रहा है वो कर रहे हो, जो रसूल कहते हैं उनकी कोई सुनता नहीं है, जो खुदाई किताबें कहती है उनकी कोई मानता नहीं है, और जो शैतान तुम्हारा दुश्मन कहता है उसके ऊपर लोग अपने मताए दिलो जान छावर किए देना है, कैसे अफसोस की बात। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि ईमान नहीं होता। जब अल्लाह के वादों पर अल्लाह की बातों पर ईमान नहीं होता, सच्चा यकीन नहीं होता खुदा की किताब पर खुदा के रसूलों पर, तो आदमी शैतान का शिकार होता है। वही वली बनते हैं शैतान के जिनके दिलों में ईमान नहीं होता। इन्ना जालना शयातीन औलिया अलिल्लज़ीन ला युमिनून, हमने शैतान को उनका दोस्त बनाया है जिनके दिलों में ईमान नहीं है। तो शैतान से मुकाबले का तरीका क्या है कि आप अपने अंदर ईमान पैदा करें। ये तरीका, ईमान आपके दिल में होगा तो शैतान कभी आपके पास नहीं पड़ सकता। इन्ना जालना शयातीन औलिया अलिल्लज़ीन ला युमिनून फैज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन, और जब ये कोई फ़ाहिशा करते हैं ये मुशरिकीन, फ़अलू वजदन अलैहा आबान, कहते हैं ऐसे ही होता आया है हमेशा, वल्लाह मराना भी है, अल्लाह का हुक्म है ऐसे ही है। हज में जो है नंगा बिरहना परेड कराते थे, अपने आप तो कपड़े पहनते थे कुरैश, क्योंकि इशराफ थे व्हाइट कॉलर, दूसरे जो जलील चेहरा थे उनकी औरतों को नजारा करना मजहबी नजरबाजी, मुकद्दस नजरबाजी, खाने काबा में एक औरत आ रही है देख रहे हैं हज के नाम पर, वो तो बेचारी जन्नत लूट रही है, ये उसके जलवे लूट रहे खड़े, ये अंदाज था कुरैश। और ये हडोर में क्या है मजहबी लोगों ने, क्या मंदिरों में देवदासियां नहीं होती हैं? प्रभु जी और पंडित जी, और पंडित जी के जिस्म को बिल्कुल जब ही इबादत में रूहानियत आती है, जब मादियत ना हो, और ये कपड़ा तो मादियत का जूस है, उतार करो, ये तो मादा ही दुनिया का जूस है, लिहाजा जो देवदासी हैं लाजमी तौर से वो नाबालिग या 17-18 साल की होंगी, और जो पंडित जी हैं वो भी बिल्कुल बेरहना होंगे, हालांकि वो 60-70 साल के होंगे, और ये उनका जिस्म देंगी चंपी करेंगी सब कुछ करेंगी, रूहानियत के मराकिस और मराहिल तय होंगे। ये सब होता है नहीं होता, मजारों के मुजाविर ऐसा नहीं करते हैं, तावीज करने वाले अमलियात करने वाले ताजिर ऐसा नहीं करते हैं क्या? औरतों की इज्जतों से नहीं खेलते हैं? गृहनगी के अंदर तकद्दुस के नजारे पैदा नहीं, हमारे अंदर नहीं गए सारी लानत। मद्रास में आप जाके देखिए पीरा साहिबा हैं, लोग इंतहाई बेहयाई के साथ अपनी खवातीन की खिदमत पेश कर देते हैं, मेरा तो मुशाहदा है, पीरा साहिबान है वहां पर, अपनी खवातीन समझते हैं पीर साहब को दस्ते शफकत हो गया तो बस कल्याण हो जाएगा,
मैं था वहां पर 1974 है, मैं गया वहां पे, एक बहुत बड़े पीर है, मैंने वहां तकरीर की तो मेरे बहुत पीछे पड़ गए। एक बार उन्होंने मुझे बुलाया भी, तो उनका उनका वाक्य उन्हीं दोनों पेश आया कि एक लड़की को बंद कर लिया अपने हुजरे में, लड़की बाहर शोर मचा के निकल आई गहन हालत में, तो उसका बाप कह रहा है दीवानी पीर साहब तुझे नवाज रहे थे, तो क्यों भाग गया, पीर साहब नवाज रहे थे, पीर साहब नवाज देते हो कि शायद पता नहीं जन्नत के कितने मराहल तय कर ले। हर दौर में नकली मजहबी लोगों ने जिनकी फहाशी के कारोबार मजहब के दायरे में किया, और उसके लिए अल्लाह का हवाला तलाश करते हैं, मजहब का हवाला तलाश करते हैं। ये तावीज घंटे वाले जिनका असर हो गया है, हवा का असर हो गया है, लाइन खींचेगी, हाथ से लकीर खींचेगी, हाथ खींचेगा जिसम के ऊपर औरत की तनाई में खींचेगा, न बाप हो न भाई हो न कोई हो, बस मैं हूँ और ये सब होता है। और देते अपने जनान खानों की इज्जत को कुर्बान करते हैं लोग, अल्लाह के आड़ में खुदा की आयतों की आड़ में एक खिलवाड़ नहीं होता है, बिल्कुल होता है। ये हालत हमारी इस कौम में है कि कोई प्रोटेस्ट करने वाला भी नहीं, ऐसी बातें कह दो तो लोग कहते हैं बदअकीदा गुमराह है, जहन बिगाड़ रहे हैं। समझाएं अगर आपको तो ये दस आदमी कहने वाले मिल जाएंगे जहन बिगाड़ रहे हैं, बिगाड़ने तो हमारी औरतों की इज्जत है, खेले तो हमारी असमत हो, मजहब के दायरे में सब कुछ होता है। वही बिल्कुल मुश्किल ने मक्का करते थे, वैसा फालू खाए तब कालू जन अल्लाह मराना भी है, अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है तो होता चलाया, होता चलाया, देखना है क्या होगा, देखने में क्या, अल्लाह का घर है, पाक घर है, खुदा के दरबार में सब बराबर है, कोई पर्दा नहीं, कोई पर्दा नहीं, अल्लाह सबको देखता है, कोई कपड़े छुप जाएंगे, खुदा के दरबार में कोई पर्दा नहीं, ये दलील होती है। ऐसी खूबसूरत जुमले ये नजरबाज मजहबी नजरबाज तलाश कर लिया करते हैं। खानकाहों में पादरियों ने कितने कुछ किए, न्यासतबूरी किताब देखें आप, जिनसी दर्दी बात, खानकाहों के अंदर राहबाएं रहती हैं और उनके साथ वो रहते हैं। अभी देखें आप पिछले हफ्ते जो जो ये इनके आश्रमों के आए हैं, ब्लू फिल्म का वक्त बना रहे हैं अपनी देवदासियों के साथ, अपनी मुरीदनियों के साथ ब्लू फिल्म बना रहे हैं, ब्लू फिल्म का कारोबार कर रहे हैं, पुलिस छापे मार रही है, ब्लू प्रिंट निकल रहे हैं आश्रमों के अंदर, सैकड़ों हजारों के साथ जिनाकारियों का कारोबार फैला हुआ है। मजहब की आड़, तकद्दुस की आड़, गृहनगी जो है जिनका इबादत बन जाए, और जब लोग शर्म हया गुब्बारा साफ रख दें, ये हर मजहब में होता है, हर मजहब में होता चला रहा है, और फिर अल्लाह का नाम ले लिया करते हैं। उसको अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब ये फोर्स करते हैं कि जिस तरह का पूछे इनसे कुछ तो कहते हैं हमें तो अल्लाह ने ऐसा हुक्म दिया है, कुल इन्नल्लाह ला यअमुरु बिल फहशा, आप इनसे कहो अल्लाह कभी फोर्स का हुक्म नहीं दिया करता। खुदा की जो सिफात हैं वो सिफात बंदों में उन्हीं सिफात का हुक्म देता है, वो रहीम है आप रहीम बनिए, वो गफूर है आप गफूर बनिए, वो वदूद है आप वदूद बनिए, वो बाहया है आप बाहया बनिए। जो उसकी सिफात है खुदा की वो आप अपने अंदर पैदा की, इसलिए वह अपनी सिफात का तस्करा करता है। अल्लाह कभी फाशा का हुक्म नहीं किया करता, वो ऐसा तमद्दुन नहीं चाहता जहाँ निगाहें नापाक हो जाए, दिल नापाक हो जाए, रिश्तों का एहतराम खत्म हो जाए, खानदान के ढांचे टूट फूट जाए, माँ बहन का एहतराम न रहे, ऐसा माहौल अल्लाह की दया के तहत नहीं बना सकता है, खुदा इसका हुक्म नहीं दिया करता है। इन अमर बिल फाशा तुम तो एक ऐसी बात कहते हो जो बिल्कुल गलत है, सरासर की हालत है। अल्लाह ताला तो बंदगान खुदा की फलाह के उसूल पेश करता है, वो उनको निगाह दिल की पाकीज़गी के उसूल अता करता है। इस्लाम की बुनियाद पर जो तमद्दुन तामीर होता है वो पाक तमद्दुन होता है, पाकीज़ा तमद्दुन होता है। वहां तो बीवी से भी ताल्लुक जिस्मानी ताल्लुक नहीं होता, रूहानी ताल्लुक होता है, बीवी का ताल्लुक भी जिस्मानी ताल्लुक नहीं होता बल्कि रूहानी ताल्लुक होता है। क्योंकि सेक्सुअल वो नहीं है जो लोग समझते हैं कि मियाँ बीवी का ताल्लुक कोई जिस्मानी जरूरत का ताल्लुक, ऐसी कोई बात नहीं। अगर ऐसी बात होती तो बांझ औरत से निकाह टूट जाया करता, या जिस तरह की बातें होती। इसका मकसद है एक रूहानी ताल्लुक, एक रूहानी ताल्लुक का ख्याल, एक सोशल पैक्ट चाहिए या बीवी के दरमियान, बच्चों की परवरिश से वो रूहानी ताल्लुक मजबूत होता है। तो अल्लाह ताला ने मियां बीवी के ताल्लुक को भी एक रूहानी ताल्लुक करार दिया है। दुआएं इसलिए बताई गई हैं, जब आपकी आप बीवी आपके पास आए तो आप ये दुआ पढ़ें, बाल पकड़ के ये कहें, अल्लाह के रहम करम का हवाला दें, हर मौके पर एक तकद्दुस का रंग है बीवी के ताल्लुक से भी, बीवी के ताल्लुक से भी। तो इस्लाम की तालीमात तो पाकीज़गी की तालीमात है, खुदा कभी फाश का हुक्म नहीं देता। ये अल्लाह ताला ने फरमाया बुनियादी जड़ जो है तमद्दुन को बर्बाद करने वाला, जो असल कैंसर है, जो असल एड्स है, उस पर अल्लाह ताला ने उंगली रखी है, बता दिया है कि यहाँ से फसाद फैलता है। निगाह खराब होती है, फिर दिल खराब होता है, फिर पूरा तमद्दुन और निज़ाम इज्तिमा फासिद हो जाता है। आदमी धीरे धीरे शैतान के जाल का शिकार होता है, अपनी चोंच से अपना ही फंदा कस लेता है, समझता है कि ये कामयाबी का रास्ता है, कल्चर का रास्ता है, हालांकि खुद अपने घर को, अपने बीवी बच्चों को बर्बाद करता है और तबाही और हलाकत के रास्ते पर जाता है। ये इंसान शैतान की जाल में आ जाता है।
के लगाएगा। एक बात मैं आज के तर्जुमा के लिए था, ऐ आदम के बेटो, हमने लिबास को तुम्हारी फितरत के अंदर डाल दिया है। ये लिबास इसलिए है ताकि तुम्हारी शर्मगाहें छुपाए और ताकि तुम्हारे लिए जीनत का सामान बने और ताकि तुम्हारे लिए आराम हो सके। और तकवा का लिबास ये सबसे बेहतर है। ये अल्लाह की वो हिदायतें हैं जो उसने तुम्हें दी हैं ताकि तुम उसे नसीहत पकड़ो। ऐ आदम के बेटो, कहीं शैतान तुम्हें भटका ना दे, जैसा कि उसने तुम्हारे बाप को जन्नत से निकलवाया और जैसा कि उसने उनके कपड़े उतरवाए ताकि उनकी शर्मगाहें एक दूसरे को दिखाए। शैतान उसका कबीला वहां से तुमको देखता है जहां से तुम उसको नहीं देखते। हमने शैतान का दोस्त उन लोगों को बनाया है सिर्फ जो ईमान वाले नहीं होते। और ये लोग जब कोई फौज काम करते हैं तो कहते हैं हमने तो अपने आबाजाद से ऐसे ही होता हुआ पाया। अल्लाह ताला बता रहा है आबाजाद का हवाला दे रहे हो। तुम्हारा सबसे बड़े आबाजाद तो तुम्हारे बाप आदम है। सबसे पहले बाप तो वो है। उन्होंने बेहयाई का रास्ता नहीं, हया का रास्ता अपनाया था। शैतान उनको बेलिबास करना चाहा, उन्होंने अपना सदर छुपाया था। तुम कौन से बाप दादा का हवाला दे रहे हो बेहयाई के लिए? ये बेहयाई तो हमारे बाप दादा से होती आई है। असल बाप दादा तुम्हारे तो आदम और हव्वा थे। असल माँ बाप तो तुम्हारे वो थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब ये कोई फौज काम करते हैं तो बाप दादा का हवाला देते हैं और कहते हैं अल्लाह ने हमें इसका हुक्म दिया है। आप कहें रसूल, अल्लाह कभी फौज का हुक्म नहीं दिया करता। क्या तुम अल्लाह के बारे में ऐसी बात कर रहे हो जो सरासर जहालत पर मबनी है? कुछ तुम्हारे दस के बारे में